Hi, in this video our essay prompt is the most important decision that young people have to follow is what career to choose. Do you agree or disagree? I have underlined some important words. First, look at the introduction. I agree with the given statement which says that the most pivotal decision. So instead of writing important decision, we are writing pivotal decision here while paraphrasing in introduction, because repetition is not allowed. If we will write important decision again and again, ye jo hai ye important word hai. Main word hai, like important decision, young people and career to choose, these are important words. Aur ye jo hai hame likhne padenge in our introduction, body paragraphs, then conclusion. To hame thoda sa jo hai words ko, ab decision humne likh liya, but important ka yahan pe humne synonym likh liya. Important and pivotal, these are synonyms. Aur look in this first body paragraph, here we are writing vital decision. This word decision is same, but for important we are writing synonyms: important, pivotal and vital. And you can also write major decision or important choice. These are also synonyms for this: important decision, pivotal decision, vital decision, major decision and important choice. These are all synonyms. Okay, so that young people have to trail. Instead of writing follow, we are writing trail. Trail is what vocation to pick. Instead of writing career to choose, we are writing vocation to pick. Vocation and career, these are synonyms, and choose and pick, these are synonyms. So this is the way of paraphrasing. In introduction, you have to paraphrase by using synonyms and topic related vocabulary words in order to impress the examiner. Introduction, you can say first impression jo hai wo achha hona chahiye. So introduction is the first impression on the examiner, so that should be really good. Your paraphrasing should be really good. Agar aapko important ke us waqt zehen mein nahi aayenge synonyms, then how would you be able to paraphrase? Aap important hi yahan par likh denge. तो एग्जामिनर पे तो यही इंप्रेशन पड़ेगा कि इसकी इस स्टूडेंट की वोकैबुलरी रेंज जो है वो ज़्यादा नहीं है, ठीक है. तो इसी वजह से इसने जो है ये रेपिटेशन की है, क्योंकि डिसीजन की भी सिनोनिम्स एंड फॉर यू कैन आल्सो यूज दिस वर्ड चॉइस. आप यहाँ पे चॉइस भी यूज कर सकते हैं, इम्पॉर्टेंट चॉइस. आप किस तरह से यहाँ पे ये चॉइस यूज़ करके, इम्पॉर्टेंट का कोई और सिनोनिम यूज़ करके आप इसको पैराफ्रेज कर सकते हैं. बट आपने पैराफ्रेजिंग करनी है, आपने एज इट इज़ यही वर्ड्स आप यूज़ कर सकते हैं. ये वाले वर्ड जैसे यंग पीपल यहाँ यूज़ हुआ है, यंग पीपल यहाँ भी यूज़ हुआ है. यंग पीपल के और भी सिनोनिम्स हैं, लाइक फॉर यंग पीपल यू कैन राइट यंगस्टर्स, एडोलेसेंट्स, यू कैन ऑल्सो राइट यूथ. ओके, तो आप यहाँ पे ये वर्ड्स भी यूज कर सकते हैं, यंगस्टर्स यूज कर सकते हैं, यूथ यूज कर सकते हैं, लेकिन वी आर यूजिंग यंग पीपल. यानी इसका मतलब ये है कि आप ये वर्ड यूज कर सकते हैं जो ऐसे प्रॉम्प्ट है, बट रेपिटेशन नहीं होनी चाहिए. कि अब आप इंट्रोडक्शन में भी यूज करें, देन यू आर यूजिंग योर बॉडी पैराग्राफ, देन आप अपने कंक्लूजन में भी यूज करें. दैट इज नॉट अलाउड रेपिटेशन, कि आप एक वर्ड को 5 to 6 टाइम्स यूज करें अपने ऐसे में, तो एग्जामिनर तो कमेंट्स में लिख देगा कि रेपिटेशन हुई है. तो जो रेपिटेशन है, आपकी वोकैबुलरी रेंज ही नहीं है, तो आपको वो वोकैबुलरी रेंज, और अगर आपकी स्पेलिंग मिस्टेक हो जाए तो और ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी. आपको 5 या 5.5 बैंड से ज़्यादा नहीं मिलेंगे. और आपने एक तो स्पेलिंग मिस्टेक्स नहीं करनी, और दूसरा टॉपिक रिलेटेड वोकैबुलरी यूज करनी है, रेपिटेशन नहीं करनी, सिनोनिम्स यूज करने हैं. ओके, सो इम्पॉर्टेंट डिसीजन के मैंने आपको सिनोनिम्स बताए, पिवोटल डिसीजन, वाइटल डिसीजन, मेजर डिसीजन एंड इम्पॉर्टेंट चॉइस. फॉर यंग पीपल यू कैन राइट यंगस्टर्स, एडोलेसेंट एंड यूथ. फॉर फॉलो यू कैन राइट थ्रिल, एंड फॉर कैरियर टू चूज यू कैन राइट वोकेशन टू पिक.
You can also write career development opportunities. This is a topic related vocabulary word. Career development opportunities. ये जो है ये आप word use कर सकते हैं. And you can also write career choice. Look at the sentence. The main argument which goes in favor of making career choice the most vital decision is that when the young persons. Oh, I skipped this one. Young persons. ये भी है. ये भी सिनोनिम है. ब्राउन लुक यंग पीपल यंगस्टर्स यंग पर्संस यंग पीपल यंग पर्संस यंगस्टर्स एडोलेसेंट्स एंड यूथ. ओके एंड फॉर कैरियर टू चूज यू कैन ऑल्सो राइट चूज एन पाथ एंड लुक एट द सेंटेंस ऑफ दिस. Understanding the requirements of their chosen path will allow them to plan to prepare themselves for the career they want. Career to choose and career they want. And secondly, when the youngsters choose a career path. Career to choose a career path. Career option, choice of career, vocational choice. Finally, choosing a career path can help the youth make other important life decisions. You can also write choice of profession, choice of occupation, career opportunity. And you can also write career planning. Achieving a satisfactory work-life balance can be a challenge for many professionals, but career planning can help to minimize some of this stress. And to sum up, it can be reiterated that choice of career is certainly the most important decision for the young people and all other decisions depend on this one primary decision. So this is an important topic, important decision that young people have to follow is what career to choose. So this essay is related to job and career. And जॉब से रिलेटेड जो है एकेडमिक में भी और जनरलाइज दोनों में इसे रिलेटेड कोई भी टॉपिक आ सकता है. एंड दिस टॉपिक इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट फॉर स्पीकिंग. स्पीकिंग में भी कैरियर से रिलेटेड आपसे एग्जामिनर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं. तो उसमें भी यू कैन यूज दीज टॉपिक रिलेटेड वोकैबुलरी वर्ड्स सिनोनिम्स. क्या राइटिंग एंड स्पीकिंग में जस्ट ये डिफरेंस है कि राइटिंग में यू हैव टू यूज द फॉर्मल लैंग्वेज, फॉर्मल आपने वर्ड्स यूज करने हैं. बट स्पीकिंग में यू कैन यूज इनफॉर्मल, आप फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों यूज कर सकते हैं. लेकिन राइटिंग में स्ट्रिक्टली आपने जो है ये फॉर्मल वर्ड्स जो है वो आपने यूज करने हैं. और रीडिंग में भी मैं बार बार कहती हूँ कि अगर किसी टॉपिक के बारे में आपके पास इंफॉर्मेशन नहीं है तो फिर आपको आंसर जो है वो स्किमिंग और स्कैनिंग के थ्रू आंसर लोकेट करना आपके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है. तो कोशिश यह करें कि न्यूज़पेपर्स पढ़ा करें. ठीक है, न्यूज़पेपर्स हो गए और इसके अलावा पॉडकास्ट ये वो, मतलब टॉपिक्स के बारे में ना हर चीज़ के बारे में इंफॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए. क्योंकि आपको अगर वर्ड्स के मीनिंग्स नहीं पता होंगे ना, अगर फॉर एग्जांपल आपको रीडिंग में जो पैसेज आता है उसमें ये वर्ड यूज हो रहा है वोकेशन, तो अगर आप वोकेशन को वेकेशन समझ लेंगे, वोकेशन एंड वेकेशन ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं. वोकेशन कैरियर को कहते हैं. ठीक है, ये दोनों सिनोनिम्स हैं. अब ज़रूरी तो नहीं है, कैरियर तो हमें पता है, मेजोरिटी लोगों को पता होता है कि कैरियर क्या है, बट वोकेशन कम लोगों को पता होता है. बट दीज आर सिनोनिम्स. वोकेशन भी फॉर्मल वर्ड है, आपको ये राइटिंग और स्पीकिंग दोनों में यूज कर सकते हैं. तो अगर रीडिंग में आ जाए तो आप अगर कुछ की जिसे इंग्लिश जिसकी अच्छी नहीं है, एडवांस नहीं है, वो वोकेशन को सोचे कि ये तो वेकेशन है शायद, वो जो वेकेशंस होती हैं, छुट्टियां होती हैं जो. तो मेरा मतलब है ये कहने का कि आपकी वोकैबुलरी बहुत अच्छी होनी चाहिए, आपकी इंग्लिश एडवांस होनी चाहिए, आपकी वोकैबुलरी एडवांस होनी चाहिए. ये C1 C2 ये जो सारी वोकैबुलरी एवर ये सारे आपको पता होना चाहिए कि ये क्या चीज़ें हैं. ठीक है, एक वर्ड के आपको कई कई मीनिंग्स पता होने चाहिए. अब जैसे ये वर्ड है, आप उसे डिफरेंट कई तरीके से आपको लिखना आना चाहिए.
क्योंकि अक्सर जो है स्टूडेंट्स वो ऐसे प्रॉम्प्ट को एज इट इज कॉपी करते हैं इंट्रोडक्शन में, पैराफ्रेजिंग नहीं करते, तो वो सिक्स मुश्किल से, अगर उन्हें आगे अच्छा लिखा है तो मुश्किल से उनके 5.5 या 6 बैंड्स आएंगे, वरना एग्जामिनर उन्हें 5 दे देगा। तो आपने हर टॉपिक जो है वो लिसनिंग, रीडिंग, राइटिंग, स्पीकिंग, हर तरह से उस टॉपिक को लेके अपने प्रिपेयर करना है, क्योंकि ये टॉपिक सिर्फ राइटिंग के लिए नहीं है, ये टॉपिक आपने ये सोचना है कि रीडिंग के लिए भी, राइटिंग के लिए भी, स्पीकिंग एंड लिसनिंग, क्योंकि हर टॉपिक के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। टॉपिक के बारे में इन्फॉर्मेशन होगी तो आप जो है अपने आइल्स के 4 मॉड्यूल्स कवर कर सकते हैं। सो दैट्स ऑल फॉर दिस वीडियो। इफ़ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन आस्क मी इन कमेंट्स।